किसान को अपने खेत में सोने का मुटका मिलता है। वो खुश होकर मुटका कुंधे पर रखकर घर ले आता है। किसान और कबूतर सोने के घड़े में अंडे डालते हैं। अंडे थोड़ी देर बाद सोने के बन जाते हैं। किसान हैरान हो जाता है। खुशी से पागल होकर किसान सब अंडे और मुटका अपने पास रखकर सो जाता है। रात को एक चूहा आहिस्ता से मुटके में घुस जाता है। सुबह मुटके से हजारों चूहे निकलकर झोंपड़ी भर देते हैं। किसान और कबूतर भागकर दरख्त पर चढ़ जाते हैं। किसान नीचे उतरकर मटका उठाता है और उसे खेत में दफन कर देता है। वो घर आकर रोने लगता है और फिर कहता है, लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया